टीबी की पुष्टि के लिए सबसे ज़रूरी जांच होती है एएफबी टेस्ट, एसिड फास्ट बैसिलाई टेस्ट। एसिड फास्ट बैसिलाई टेस्ट क्या है? ये एक रॉड शेप्ड छड़ीनुमा बैक्टीरिया होता है जिन्हें माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं। ये बैक्टीरिया टीबी से प्रभावित व्यक्ति के बलगम में, टिश्यू में और अन्य बॉडी फ्लूइड जैसे कि छाती के और पेट के पानी में पाए जाते हैं। टीबी के कंफर्म डायग्नोसिस के लिए इस बैक्टीरिया की पहचान बहुत ज़रूरी है।